हेलो व्यूवर्स, वेलकम टू माय किचन। आज मैं ब्रेड रोल बनाने जा रही हूँ। इनको बनाना बहुत इजी होता है, ये बहुत जल्दी बन जाते हैं और खाने में भी बहुत टेस्टी लगते हैं। ये बहुत क्रिस्पी बनते हैं। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। चलिए इसके इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। यहाँ मैंने आलू और गाजर को ग्रेट कर लिया है और ये मसाले हैं इसके: लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला और सॉल्ट और काली मिर्च पाउडर और ये सब्जियाँ। सबसे पहले पैन में 1 टेबलस्पून ऑयल डालेंगे। उसमें आधा चम्मच लहसुन का पेस्ट और एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक कटा हुआ और 2 हरी मिर्च। इसको ट्रांसपेरेंट होने तक भूनेंगे। जब प्याज ट्रांसपेरेंट हो जाए फिर इसमें बाकी चीज़ें डालेंगे। अब इसमें शिमला मिर्च डाल देंगे। ये मैंने 1 टेबलस्पून लिया हुआ है। और ये छोटा सा टमाटर डाला था, इसके बीज जो है वो निकाल दिए। टमाटर ऑप्शनल है, वो ज़रूरी नहीं डालना। और ये गाजर डाल देंगे 1/2 कप, ये मैंने ग्रेट कर लिया था। अब इसमें सॉल्ट डाल देंगे थोड़ा सा और इसे 2 से 3 मिनट तक भूनेंगे हाई फ्लेम पर। उसके बाद में फ्लेम कम कर देंगे और फिर इसमें जो आलू मैंने ग्रेट किया था वो डाल देंगे। और ये लाल मिर्च 1/2 टीस्पून, गरम मसाला 1/2 टीस्पून और ये नमक 1/2 टीस्पून, क्योंकि नमक हम पहले भी डाल चुके हैं। और इसमें ये क्रश किया हुआ काली मिर्च थोड़ा सा छिड़क देंगे। अब इसको 3 से 4 मिनट तक फ्राई करेंगे। जब ये फ्राई हो जाए फिर इसमें ये हरा प्याज डालेंगे। फिर 1-2 मिनट तक इसे चलाएंगे। उसके बाद में लास्ट में इसमें धनिया की जो पत्तियां हैं वो डाल देंगे और इसको मिक्स कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब ये ठंडा हो जाए फिर इसे बनाना स्टार्ट करेंगे। अब मैंने ये ब्रेड लिया हुआ है मैदे वाला, बिल्कुल सॉफ्ट ब्रेड लेना है, फ्रेश ब्रेड लेना है और इसके जो है इस तरह से साइड्स निकाल देंगे। उसके बाद में इसे बेल लेंगे इस तरह से। और ध्यान रखिएगा ब्रेड जो है बिल्कुल फ्रेश होना चाहिए। ब्रेड में भी आप जो है ब्रिटानिया के ब्रेड ले सकते हैं, तो वो काफ़ी सॉफ्ट रहता है। और जो है इस तरीके से भरेंगे ये आलू का मिक्सचर और साइड्स में पानी लगा लेंगे, क्योंकि पानी से ये अच्छी तरह से चिपक जाएगा। और धीरे धीरे बिल्कुल इसको बनाएंगे जिससे कि टूटे ना। बहुत इजीली बन जाता है जब आप इसे बनाएंगे। और जो साइड से ये बंद करते जाएंगे, बीच में भी हल्का सा दबा देंगे जिससे कि चिपक जाए। इसी तरह से सारे के सारे बना लेंगे। ये मैंने बना लिए सारे, इस तरह से बनेंगे। अब इसे मीडियम फ्लेम पर डीप फ्राई करेंगे। ये बहुत जल्दी फ्राई हो जाते हैं, इसलिए हाई फ्लेम पे मत करिएगा। ये इस तरह से बनेंगे। इसको सॉस के साथ या हरी चटनी के साथ आप खा सकते हैं। और ये बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं, आपको बहुत पसंद आएंगे। और ये आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा।